बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह आप सब ठीक होंगे, अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज ही मैं बना रही थी कहवा बच्चों के लिए, और बड़ों के लिए भी बनाए। बच्चों के लिए ये सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चलिए जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 1 कप वाटर लिया है कि आप इतनी क्वांटिटी लें जितना आप उसका हाफ जितना आपको चाहिए उससे डबल उसकी क्वांटिटी लें पानी की। मैंने 1 कप लिया है और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ बड़ी इलायची। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए बड़ी इलायची के दाने मैंने हाफ से भी कम लिए हैं। और मैंने जागरी लिया है, जागरी का इतना पीस क्योंकि मुझे हाफ कप ही बनाना है। हाँ, उसके साथ मैंने मीठी काठी ली है और अदरक जिसको मैंने 1 इंच का पीस लिया था जिसको मैंने कूट के शामिल कर रही हूँ। और थोड़ी सी सौंफ जो बच्चे और बच्चों के पेट के लिए बहुत ही अच्छी होती है उसे पता। और आप कोशिश करें कि जो जिंजर होती है वो कूट के डालें क्योंकि उसका जो बेनिफिट होता है, उसका जो जूस होता है वो पानी में बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है जिसके बेनिफिट बहुत ही अच्छे होते हैं। तो ये मैंने सब सारी चीज़ें इसमें शामिल कर ली हैं। और आप चाहें तो जागरी ना भी डालें, गुड़ ना डालें तो उसकी जगह की आप थोड़ी सी जब कप में आप शामिल कर रहे हैं, कप में डाल रहे हैं, उसके बाद हाफ स्पून आप हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जागरी भी जो उसका क्या कहते हैं जो बेनिफिट होता है, जो वार्म होती है सर्दियों के लिए क्योंकि सर्दियों में शुगर लोग कम ही पसंद करते हैं और जागरी बहुत ही अच्छी होती है, इससे वेट भी नहीं बढ़ता और ये गर्म भी रहती है। तो चलिए जी ये मेरा बन गया है, मैंने इसको रिड्यूस करके हाफ तक बना लिया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी डबल कर लें। ये मैंने अपने बच्चों के लिए बनाया था क्योंकि बच्चे मेरे जो एक बच्चा तो मेरा अच्छी तरह से पिलाता है, वो कहता है मामा मुझे भी दो, लेकिन वो नहीं पीते तो उसको छोटे बच्चों को मैं स्पून से ही पिला लेती हूँ। इसलिए मैंने क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखी, हाफ कप में भी मैं 2 कप्स में डिवाइड कर रही हूँ। तो ये मेरा कहवा बन गया है। ये बहुत ही अच्छा होता है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं और ये गले के लिए, और ये सीज़न तो कफ फ्लू कोल्ड चलती ही रहती है तो बेहतर है कि आप दिन में 1 टाइम इसको डेली बच्चों को दे दिया करें। अगर बच्चों को बड़ों को भी नीड हो या तो ये, क्योंकि ये एज ए ग्रीन टी भी आप लोगों की बन जाती है, चाय ना पिए ये पी लें। चलिए जी मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अल्हम्दुलिल्लाह फॉर एवरीथिंग।